Assalamu alaikum student, this is Muhammad Alam, lecturer of bio. Today I deliver you lecture about the origin of life. This topic depends upon the evolution, how universe made, how earth is made. So we discuss today about the origin of life. We study about the origin of life, how to first life origin, how to make a universe, how to make earth. These three questions, and we find the answer of these three questions, that how first life originate, how to make a universe, how to make earth. So life originated, this terminology depend upon the evolution. What is evolution? Evolution means slowly, gradually changes take place. Now we discuss about the origin of universe, how to universe originate. Basically, the origin of universe is made up of millions of galaxies. Millions galaxy milkar universe banate hain. Galaxy kya hai? What is galaxy? Galaxy is made up of stars, clouds of gases and dust. Jab hum origin of life pe aate hain, to hum ye kehte hain ki ye ek theory hai aur ye ek assumption hai, yani ek haqeeqat nahi hai. Isliye hum origin of life ko may be use karte hain words mein ya language mein, may have, could have, commonly इस वर्ड से इनको, इस अल्फाज से इनको यूज़ करते हैं. तो हम आते हैं हाउ ओरिजिनेट ऑफ यूनिवर्स. बेसिकली यूनिवर्स इज मेड अप ऑफ मिलियंस गैलेक्सी, गैलेक्सी इज मेड अप ऑफ स्टार्स, क्लाउड्स ऑफ गैसेस एंड डस्ट. फर्स्ट बिग बैंग थ्योरी. बिग बैंग थ्योरी told us that universe originated about 20 billion years ago. Big Bang theory के तहत हमें यह पता चलता है कि जो universe कायनात originated हुई वो 20 billion years ago पहले बन चुकी है. एक बिलियंस होता है इक्वल थाउजेंड्स मिलियन के. बिग का मतलब है एक बड़ा, बिग, और बैंक का मतलब है एक्सप्लोरेशन, मींस एक बड़ा धमाका. साइंटिस्ट कहते हैं बिग बैंग थ्योरी के तहत के एक बड़ा धमाका हुआ, एक्सप्लोरेशन हुई, एक्सप्लोरेशन ऑफ थर्मोन्यूक्लियर एंड डायरेक्ट कंडेंस मैटर. एक कंडेंस मैटर हुआ, एक डायरेक्ट कंडेंस मैटर था, मादा था जो बहुत कंडेंस था, अचानक वो बम्बार्डेड हो गया और सारी एनवायरनमेंट में फैल गया, स्प्रेड हो गया. फिर यूनिवर्स स्टार्टेड एक्सपेंडिंग, कायनात आहिस्ता आहिस्ता पखड़ चली गई. During expanding, so temperature cooling down. जब temperature आहिस्ता आहिस्ता ठंडा हो रहा था, then formed cloud of gases. उसके बाद gases के clouds के formation हुई, जिसमें सबसे ज़्यादा जो gases थी वो helium और hydrogen थी. Helium and हाइड्रोजन, और सबसे ज़्यादा हम ज़्यादा जो गैस थी वो हाइड्रोजन थी. ड्यू टू दिस गैसेस, क्लाउड्स ऑफ गैसेस, ड्यू टू ग्रेविटी दे कंडेंस एंड फॉर्म्स मासेस.
ग्रेविटी की मदद से, कच्चे से सकल की मदद से ये जो गैसेस थे एक आपस मिलकर एक छोटा सा मास बना रही थी, मास लाइक स्ट्रक्चर बना रही थी, विच आर डिस्क शेप इज कॉल्ड न्यूबुला। एक वो डिस्क शेप की स्ट्रक्चर था जिसे हम कहते हैं न्यूबुला। सो फर्स्ट फॉर्म्ड सोलर न्यूबुला। सोलर न्यूबुला इज अ वेरी हॉट दिस द न्यूबुला। न्यूबुला सोलर सिस्टम इज कॉल्ड सोलर न्यूबुला। दिस इज द वेरी हॉट पार्ट, द सन इज वेरी हॉट पार्ट एंड दिस सन इज अ गैलेक्सी। यू हैव नो द गैलेक्सी, द मिल्की गैलेक्सी इज मेड ऑफ डस्ट गैसेस ईटीसी। अराउंड द सन स्लोली ग्रेजुअली फॉर्म अदर सैटेलाइट्स लाइक प्लैनेट्स एंड मेट्रॉइड्स, मेट्रॉइड्स प्लैनेट्स एंड मेट्रॉइड्स अराउंड द सन। सोलर सिस्टम इज अबाउट इज मेड अप ऑफ 4 to 6 billions years ago. After the complete the formation of the solar system, then origin of the Earth. Origin of Earth is about 4.5 billion years ago. During the origin of Earth is no atmosphere, no life form, but some conditions on Earth, which conditions are hot clouds or lava, made up of hot clouds or lava. Due to hot clouds and lava, and second is temperature is very high, at least 800 to 900 centigrade temperature on the Earth. Energy during the high temperature, no living organisms, no any life is present because temperature is very high. And hot clouds due to the hot temperature, due to the temperature, clouds convert into the rain and then it's raining. Due to raining, the water slowly, gradually evaporated again in the atmosphere, and then again it's raining, and slowly, gradually the temperature of Earth is cooled down. During the temperature of Earth slow, some energy source form, number one, ultraviolet rays, lightning, thunder, etc., and volcanic heat. After formation of Earth, atmosphere is made up. During the primitive atmosphere, Earth was rich of the hydrogen. ज़मीन का जो एटमॉस्फेयर था उस पर जो हाइड्रोजन था वो बहुत ज़्यादा मिकदार में थी। सून जल्दी गैसेज आर वेरी हॉट एंड ए लिक्विड कोर ऑफ अर्थ एडेड मोर एलिमेंट टू द एटमॉस्फेयर। और जल्दी जल्द जो गैसेस थे ज़्यादा गर्म, और जो पानी था ज़मीन के सेंटर में उनसे दूसरे ज़्यादा एलिमेंट्स कनेक्ट हो गए। वो हैवी मेटल थे जो अर्थ के कोर में सेंटर में स्टोर हो गए। बाकी जो लाइट एलिमेंट थे वो पानी के सरफेस पे घूमते रहे। एट दिस स्टेज द अर्थ एटमॉस्फेयर वाज कंसिस्टेड ऑफ कार्बन मोनोडाइऑक्साइड, कार्बन डाइऑक्साइड, हाइड्रोजन, नाइट्रोजन, वाटर वेपर
उस एटमॉस्फेयर के दौरान, इस स्टेज के दौरान अर्थ के एटमॉस्फेयर में ज़्यादा दूसरी गैसेस इन्वॉल्व हुई, जैसे कार्बन डाइऑक्साइड, कार्बन मोनो डाइऑक्साइड, हाइड्रोजन, नाइट्रोजन और कुछ वाटर वेपर थी। उस टाइम जो टेम्परेचर हाई होने की वजह से पानी की असल शेप नहीं थी, स्ट्रक्चर नहीं थी, बट हाई टेम्परेचर की वजह से पानी वेपर, पानी जो था वो वेपर शेप में था। और उस दौरान जो ऑक्सीजन का, ऑक्सीजन की कंसंट्रेशन थी वो बहुत कम थी, यानी ऑक्सीजन फ्री अमाउंट में नहीं थी। वो द पैसेज ऑफ टाइम, जैसे जैसे टाइम गुजरा, एटमॉस्फेयर टेम्परेचर ड्रॉप्ड, अलाउइंग कंडेंसेशन एंड हैवी रेन व्हिच कॉज द फॉर्मेशन ऑफ ओशन। जैसे जैसे टाइम पास हुआ और वाटर वेपर जो थे वो हाइड्रोजन से कार्बन डाइऑक्साइड से रिएक्शन करने लगे अल्ट्रावायलेट रिएक्शन के हिसाब से, और वो क्लाउड्स थे, जो वेपर क्लाउड्स थे, वाटर वेपर क्लाउड्स थे, वो दोबारा स्क्वायर के अंदर, स्क्वायर पे जाकर क्लाउड की शेप अख्तियार कर रहे थे और फिर बारिश हो रही थी। ये सिलसिला रेगुलर चलने के बाद काफ़ी टाइम गुजर गया और ज़मीन के सरफेस पे बहुत पानी आ गया। इसकी वजह से एटमॉस्फेयर टेम्परेचर जो हो गया वो कूल हो गया और ड्रॉप्ड हो गया। आहिस्ता आहिस्ता हैवी रेन स्टार्ट हो गया, तेज़ बारिशें स्टार्ट हो गई, व्हिच कॉज द फॉर्मेशन ऑफ ओशन। से उन हैवी रेन के तहत आहिस्ता आहिस्ता लेक्स बने, पॉन्ड्स बने, लेक्स बने, फिर आहिस्ता आहिस्ता ओशंस बने। फॉर्मेशन ऑफ अमाइनो एसिड एंड प्रोटीन, थंडर एंड लाइटिंग स्पार्क टुगेदर विथ यूवी रेजिस का रिएक्शन विथ एटमॉस्फेयर गैसेस। जब थंडर लाइटिंग अल्ट्रावायलेट रेजिस से टकराती है तो अल्ट्रावायलेट रेजिस से और थंडर लाइटिंग एटमॉस्फेयर गैसेस से रिएक्शन करती हैं। उस रिएक्शन के दौरान फॉर्मेशन होते हैं, सिंपल ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल्स की फॉर्मेशन होती है, ठीक है। नंबर सेकंड, दोज मॉलिक्यूल्स केम डाउन विथ एयर एंड मिक्स विथ ओशंस एंड सॉइल ओवर लॉन्ग पीरियड ऑफ टाइम। वो सिंपल मॉलिक्यूल्स रिएक्शन करते हैं एयर से और समंदर के पानी से मिक्स हो जाते हैं और मिट्टी से काफ़ी अरसे तक, और उसके बाद फॉर्मेशन होती है कॉम्प्लेक्स मॉलिक्यूल की। कॉम्प्लेक्स मॉलिक्यूल में अमाइनो एसिड है, न्यूक्लिक एसिड एंड कार्बोहाइड्रेट्स है। थर्ड, दीज मॉलिक्यूल्स हैड चांस टू इंटरैक्ट इन एनवायरनमेंट एंड प्रोड्यूस अमाइनो एसिड। जब ये मॉलिक्यूल्स एनवायरनमेंट के साथ इंटरैक्ट होते हैं, इन बाहमी ताल्लुक रखते हैं, कनेक्ट होते हैं, तो प्रोड्यूस होता है अमाइनो एसिड। अमाइनो एसिड इज द बिल्डिंग ब्लॉक ऑफ प्रोटीन। अमाइनो एसिड एंड अमाइनो एसिड कंबाइन टू फॉर्म प्रोटीन। प्रोटीन इज द बिल्डिंग ब्लॉक ऑफ लाइफ। अमाइनो एसिड इज द बिल्डिंग ब्लॉक ऑफ प्रोटीन। अमाइनो एसिड, एक या दो से ज़्यादा अमाइनो एसिड मिलकर प्रोटीन बनाते हैं। और प्रोटीन क्या है, ये है बिल्डिंग ब्लॉक ऑफ लाइफ। ये लाइफ को शो ऑफ करते हैं, लाइफ प्रोड्यूस करते हैं, इसके थ्रू लाइफ ओरिजिनेटेड होती है प्रोटीन के थ्रू। फॉर्मेशन ऑफ प्रोटीन एंड अमाइनो एसिड एंड प्रोटीन, देन फर्स्ट लाइफ वाज इन द फॉर्म ऑफ स्पेयर ऑफ नेक्ड प्रोटीन और आरएनए। प्रोटीन बनने के बाद पहली मर्तबा लाइफ बनी जो
एक नेग प्रोटीन थी, बिल्कुल एक नेग थे गोश्त का लुथड़ा था जो पहले बना, और आरएनए जो ये आरएनए और एक नेग प्रोटीन है इसकी एक ऐसी खासियत थी कि ये अपनी कॉपीज बना सकता था, यानी इट वाज कैपेबल टू मेकिंग इट्स कॉपीज, इसको मज़ीद कॉपीज बना सकता था, इनकी स्ट्रक्चर बना सकता था। सम स्टेज अ मेम्ब्रेन वाज फॉर्म्ड अराउंड नेग प्रोटीन एंड देन राइज टू फर्स्ट सेल। कुछ स्टेजेस के बाद जो एक नेग प्रोटीन थी उनके सराउंडिंग में एक लेयर बनना शुरू हो गई, उस लेयर को मेम्ब्रेन कहलाते हैं, उस लेयर को क्या कहलाते हैं, मेम्ब्रेन कहलाते हैं, और देन राइज टू फर्स्ट सेल और एक वजूद में आया पहले पहले सेल। फर्स्ट लाइफ रेस्पायर्ड एंड एरोबिकली बिकॉज अर्थ एटमॉस्फेयर लैक फ्री ऑक्सीजन। पहले पहले जो सेल बना, एक लाइफ बनी, वो रेस्पायरेशन विदाउट ऑक्सीजन के ले रही थी, और यानी कि ऑक्सीजन के बगैर सांस ले रही थी एटमॉस्फेयर के अंदर, बिकॉज एटमॉस्फेयर लैक फ्री ऑक्सीजन। उस टाइम जो एटमॉस्फेयर के अंदर ऑक्सीजन थी वो बहुत कम थी, इस वजह से जो भी सेल वजूद में आया, जो भी लाइफ वजूद में आई, वो एनएरोबिकली प्रोसेस के थ्रू सांस ले रही थी। ठीक है, इट इज़ रिप्रोड्यूस असेक्सुअली, और उसमें जो ग्रोथ हो रही थी या वो रिप्रोड्यूस हो रहा था, उनमें से जो दूसरी कॉपी बन रही थी या दूसरा सेल बन रहा था, वो असेक्सुअली पॉइंट ऑफ व्यू जो प्रोड्यूस हो रहा था। द फर्स्ट लिविंग ऑर्गेनिजम्स मे हैव बीन वायरस और बैक्टीरिया। जो पहला ऑर्गेनिजम्स बना, पहली जिंदगी वजूद में आई, उनमें से पहला जो है एक सेल वाला ऑर्गेनिजम्स है, उसको हम कहते हैं वायरस और बैक्टीरिया। तो स्टूडेंट ये था एवोल्यूशन, केमिकल एवोल्यूशन, हाउ टू ओरिजिन ऑफ लाइफ, जिंदगी कैसे बनती है। तो सेल, पहले पहले सेल बना, सेल क्या है, बेसिक यूनिट ऑफ लिविंग ऑर्गेनिजम्स है, वही सेल एनएरोबिकली जो है सांस लेना शुरू कर दिया एटमॉस्फेयर के अंदर, बिकॉज उस दौरान एटमॉस्फेयर में ऑक्सीजन कम थी, और वो असेक्सुअली पॉइंट ऑफ व्यू अपनी ग्रोथ करने लगा, न्यू इंडिविजुअल्स प्रोड्यूस करने लगा। फर्स्ट लिविंग ऑर्गेनिज्म जो है वजूद में आया, यानी एवोल्यूटेड हुआ, ओरिजिनेटेड हुआ, वो वायरस है एंड बैक्टीरिया है। अल्लाह हाफिज़।